कहते मेरे इस न्यू ब्लॉग में। देखो आज के ब्लॉग में मैं ये बताने वाला हूँ कि के आज के समय में बारिश का समय, लेकिन बारिश हो नहीं पा रही। एक महीना इधर हमारा राजस्थान डूंगरपुर बांसवाड़ा में एक महीना हो गया, लेकिन अभी तक बारिश ढंग की हुई ही नहीं है। देखिए खेत कितने सूखे पड़े हुए हैं, ये देखो। अगले साल तो इस समय तक बारिश हो गई थी, तो खेतों में धान बीज और सब कुछ डाल दिया था, तो छोटे छोटे बीज के प्लांकुर निकलने आ गए थे। आज 2026 को अभी तक एक महीना गुजर गया, लेकिन बारिश की कोई संभावना नहीं है। और बताओ तो ये अभी तो 2-3 दिन में सावन महीने की शुरुआत हो जाएगी, क्योंकि सावन महीने में बारिश तो होती है लेकिन इतनी खास नहीं होती। देखिए ये कैसे है। और आज भी सुबह मौसम बारिश आया ऐसा हो गया था, लेकिन अभी फिलहाल बारिश हो ऐसे कोई संभावना दिख ही नहीं रही है। चारों तरफ थोड़ा थोड़ा अंधेरा अंधेरा हो गया, बाकी तो हुआ ही नहीं है। ये हमारा ब्लॉग है, आपको कैसे लगे कमेंट में एक बार ज़रूर बताना। धन्यवाद।